दोस्तों टोचन किंग निशु देशवाल की तो हम सभी लोग जानते हैं, मगर एक बंदे ने उन्हें भला बुरा कहा और बोला कि निशु बिशु क्या है। अगर निशु देशवाल के फैन में हिम्मत है तो इसके फैन को बोल तेरे चैनल पर 1 मिलियन सब्सक्राइबर पूरा करवा कर दिखाए। ये निशु फैन के लिए चैलेंज है और मुझे पता है निशु हार जाएगा। तो दोस्तों अगर आप निशु देशवाल से सच्चा प्यार करते हैं और उन्हें जीताना चाहते हैं तो सब लोग सब्सक्राइब करो, कोई भी बेईमानी मत करना, क्योंकि निशु भाई को जिताने की बात है। अब चलो निशु देशवाल के घर बार के बारे में जान लेते हैं। तो उनकी पत्नी रो रो कर तबीयत खराब कर ली है और उनके भाई भी बहुत उदास हैं। निशु देशवाल के मौत का राज भी जान ही लेते हैं। तो अगर निशु देशवाल स्वराज ट्रैक्टर के जगह दूसरे